प्रिय बंधुगण आशा करे आपण माने सुरक्षित अछंती सुस्थता अछंती पुणी अन्य मान को निमंते भी प्रार्थना करुछंती। आम मान को प्रभु विश्वस्त प्रभु से आम मान को प्रार्थना सुनंती पुणी आम प्रत्येक सहित अछंती। आम माने प्रभु को धन्यवाद देउ तांकरी अनुग्रह पुणी तांको दया पाई। आसंतु आज बाइबल अध्ययन मध्य का माने जीवा बाइबल किसी अंश का माने पुनर्बार देखिबा। आशा करे आपण मानकर स्मरण रे थिबो जे गत कार्यक्रम रे माने ए कथा देखिलु जिहुदार राजा हिजकिया से केमिति प्रभु को निकट को गले पुणी विपक्ष राजा ठार पाइथिबा पत्र को सदा प्रभु सम्मुख रे नहीं खोलिले। सदा प्रभु निकट प्रार्थना कले पुणी सदा प्रभु जिहुदार लोक मान सपक्ष रे हेले राजा हिजकिया सपक्ष रे हेले पुणी साहाय्य कले शत्रु कबलरू प्रार्थना उत्तर देले। आज आम आलोचना करिबा सेई राजा हिजकिया विषय रे किंतु वर्तमान तांको प्रार्थना कौन से शत्रु निमंते नुह कौन से विपक्ष निमंते नुह किंतु आज आलोचना मैंने देखा जे राजा निज पाई प्रार्थना करुछंती निज विषय प्रभु निकट रे प्रकाश करुछंती निजर समस्त अवस्था को प्रभु निकट रे आनी थौछंती। ताकू वर्तमान आज आलोचना रे मैंने देखिबा चिंता करिबा। तेबे आज आलोचना पाई प्रभु वाक्यर जो अंशटी मु आपण मान सम्मुख को आनिया पाई चाहूची ताहाला से द्वितीय राजावली पुस्तक 20 अध्याय ताको माने आलोचना करिबा। 20 अध्याय तार एक पद लेखा अछि से समय रे हिजकिया सांघातिक पीड़ा होइथिला। तहिरे आमोसर पुत्र जिसाय भविष्यत वक्ता तांको निकट को आसी कहिले सदा प्रभु एही कथा कहंती तुम्भे अपना गृह विषय सजाड़ कारण तुम्भे मरिब बंचिब नाही। 2 पद एथिरे से कांथ आड़े मुख फेराई सदा प्रभु निकट रे प्रार्थना करी कहिले। वर्तमान सदा प्रभु ठारू संवाद आसी पहुंचुची। जिसाय भविष्यत वक्ता आसी कहउछंती हे राजा हिजकिया तुम्हें अपना गृह विषय सजाड़ कारण तुम्हें मरिब बंचिब नाही। जदि एई कथा आम मध्य कहा निकट को आज आसी पहुंचता जदि आपण को किंबा मते कथा कहा जानता मु जाने आम माने कौन प्रतिक्रिया करते आम मानकर प्रतिक्रिया कौन रहता आम माने हूँ तो व्यत्यस्त ही पड़ते आम माने कौन करिबा कौन न करिबा एई कथा चिंता करू करू आम मानक सबतक समय चली जाता। किंतु एई कथा सुनिला परे राजा हिजकिया कौन करुछंती यदि आपण देखिबे तबे स्पष्ट करी कहा गला जे तुम्हें अपना गृह विषय सजाड़ कारण तुम्हें निश्चय मरिब बंचिब नाही। सुनिला परे राजा हिजकिया जहा करुछंती ताहा 3 पदरे लेखा जाए। कौन लेखा अछि 3 पदरे आसंतु देखिबा। वर्तमान राजा हिजकिया प्रार्थना करी कहउछंती हे सदा प्रभु मु विनय करूछि मु किपरि सत्यतारे और सिद्ध अंतकरण रे तुम सम्मुख रे गमनागमन करियछि और तुम दृष्टि रे उत्तम कर्म करियछि एहा एबे स्मरण कर। आउ हिजकिया अतिशय रोदन कले। सुनिला परे स्पष्ट हला परे कौन स्पष्ट सेई कथा जे से आउ बंचिबेनी किंतु मरिबे। सुनिला परे से प्रभु निकट प्रार्थना करी कहउछंती, हे सदा प्रभु मु विनय करूअछि जे मु किपरि सत्यतारे ओ सिद्ध अंतकरण रे तुम सम्मुख रे गमनागमन करियछि और तुम दृष्टि रे उत्तम कर्म करियछि एहा एबे स्मरण कर। आउ हिजकिया अतिशय रोदन कले। सुनिला परे स्पष्ट हला परे कौन स्पष्ट सेई कथा जे से आउ बंचिबेनी किंतु मरिबे। सुनिला परे से प्रभु निकट प्रार्थना करी कहउछंती, हे सदा प्रभु मु
मु किपरि सत्यतारे ओ सिद्ध अंतकरणरे तुम्भ सम्मुखरे गमनागमन करिअछि ओ तुम्भ दृष्टि रे उत्तम कर्म करिअछि एहा एबे स्मरण कर। निज संबंध रे हिजकियो कहउछंती, निज विषय प्रभु निकट रे जणे कहउछंती, प्रभु मते थरे स्मरण कर, मो कथा को मने पकाओ, मु कि प्रकार तुम सम्मुखरे गमनागमन करिछि, मो चालीचलन, मो कथावार्ता, मो व्यवहार, मो दायित्व, मो कर्तव्य तुम सम्मुखरे, तुम दृष्टि रे, मो राज्यवासी दृष्टि रे कि प्रकार अछि तुमे ताहा स्मरण कर। पुणी एक प्रार्थना करी राजा हिजकियो अतिशय रोदन कले। से निजर कथा कहिले, कांथ आड़े मुख फेरेइले, विचलित हो पड़ी नाहांती, भांगी पड़ी नाहांती। हाँ, निश्चित भावरे मनरे कष्ट आसीथिबो, किंतु से प्रभुंक निकटरे साहसर सहित जाय क्रंदनर सहित से प्रभु को कहउचंती, प्रभु मते स्मरण कर। प्रिय बंधुगण, राजा हिजकियो निज विषय कहउछ, निज साक्ष्य को प्रभु निकट रखुछंती, कहउछंती, प्रभु मु सर्वांतकरण रे तुम सम्मुखरे केमिति गमनागमन करिछि, पुणी मु केमिति तुमको भय करिछि, तुम दृष्टि रे जहा उत्तम यथार्थ ताहा करिछि, ताहा तुमे स्मरण कर, मने पकाओ। प्रिय बंधु, आजी आपण आ मु एमिति कौन करिछु जे आवश्यक स्थले आम माने प्रभु को कहि परिबा? चिंता करिवार समय, निजको प्रश्न करिवार समय, निजको समीक्षा करिवार समय। राजा हिजकियो से जेमिति प्रभुଙ୍କ सम्मुखरे गमनागमन करिथिले, तांको अंतकरण जेमिति सिद्ध थिला, से साहसर सहित प्रभुଙ୍କ निकट को जाउछंती, से चित्कार करुछंती, क्रंदन करुछंती, अतिशय निजर भाव को से, निज मनर कथा को से सम्मुखरे प्रभुଙ୍କ सम्मुखरे रखुछंती। आमे भी प्रभुଙ୍କ निकट को जीवा, किंतु प्रभुଙ୍କ निकट को जेतले जाओ, आम पाखरे किछि रहिबा आवश्यक अछि, जहा माने कहि परिबा। जेमिति राजा हिजकियो कहिले निज कथा, आमे भी आम कथा प्रभुଙ୍କ निकटरे कहिबा आवश्यक, किंतु कहिबा पूर्वरु सेई प्रकार साक्ष्य मान रहिबा दरकार। जेतले से अतिशय दुखर सहित, अति कष्टर सहित, क्रंदनर सहित से कथा जनांती, आमाने जदि तळ अंश को देखिबा, से सदा प्रभु जे कि जिसाय भविष्यत वक्ता को पठेइथिले तांको मरण संबंध रे कहिया पई, से सदा प्रभु पुणी थरे जिसाय भविष्यत वक्ता को पठौचंती, कहउचंती, जाओ आम दास, आम लोकमान को अधिपति हिजकियो को एई कथा कहिबो। कोन कहिबो? तळ अंश रे लिखा जाय जे आम्भे तुम्हर प्रार्थना सुनिलु, आम्भे तुम्हर लोतक देखिलु। प्रभुଙ୍କ गौरव हेउ। कहती, आम्भे तुम्हर प्रार्थना सुनिलु, आम्भे तुम्हर लोतक देखिलु। प्रिय बंधु, आममान को प्रभु आममान को प्रार्थना सुनंती, आममान को प्रभु आममान को चक्षुर लुह को देखंती, आममान को चक्षुर लोतक को से देखंती। तापरे परमेश्वर कौन कहउछंती? कहिले, देख आम्भे तुमको सुस्थ करिबु, तुम्भे तृतीय दिन रे सदा प्रभुଙ୍କ गृह को जीव। पुणी से तळ अंशरे कहंती जे आम्भे तुम्हर आयु बा बयस को 15 वर्ष
वृद्धि करिबा। कहते वर्षे नुह 2 वर्ष नुह किंतु कहती आमे तुम प्रार्थना शुणिलु पुणी आमे तुम आयु को वृद्धि करिबा। केवल तुम आयु वृद्धि करिबा ताहा नुह, तुम देश को एई नगर को आमे असुर्य राजा हस्तरु मध्य रक्षा करिबा। धन्य से प्रभु जे आमको पुणे आम राज्य को, आम देश को, आम ग्राम को, आम मंडली को, आम परिवार को रक्षा करने चाहती शत्रुर हस्तरु उद्धार करने चाहती। शत्रु जेते पराक्रमी हो ना कहीं, शत्रु जेते बलवान हो ना कहीं, भूली जीवानी प्रिय बंधु माने आम मान परमेश्वर से सर्वशक्तिमान प्रभु अटंती। से आम पक्षरे युद्ध करती, से आम प्रार्थना शुणती। से दिन राजा हिजकिय्यों प्रार्थना शुणिले, तांको लोतक को देखिले, तांको आयु 15 वर्ष वृद्धि करागला। पुणी तांको नगर को, तांको देश को प्रभु सुरक्षा भी देले। तेबे आस माने से प्रभु के ऊपर भरोसा रखिबा, से प्रभु के ऊपर निर्भर रखिबा। जो प्रभु से दिन राजा हिजकिय्यों को प्रार्थना शुणी उत्तर देइछंती, आज से प्रभु आपण को प्रार्थना शुणिबे, आपण को परिवार प्रार्थना शुणिबे, आपण को समाज प्रार्थना शुणिबे। जदि आम निजक नम्र करिबा, प्रभु का निकटवर्ती हवा, से आमान को सपक्ष रे ठिया हेबे। प्रार्थना करिबा, से प्रभु को निकटवर्ती हवा। स्वर्गीय प्रभु आमने पुनर्बार धन्यवाद देउ तुम वाक्य निमंते। ताहा जीवंत वाक्य अटे, ताहा सत्य वाक्य अटे। तुम्हें अपना लोक मान को प्रार्थना शुणी थाओ, पुणी तुम्हें अपना लोक मान को उद्धार करि थाओ। प्रभु प्रार्थना करे समय मो श्रोता बंधु मान से माने जेतले प्रार्थना करती, निज मनर कथा, निज कष्ट, निज दुख, निज समस्या तुम निकट आनी थुअंती। प्रभु मोर एई प्रार्थना सेमानक विनती तुम निकट ग्राह्य हेउ। तांको प्रार्थना तुम्हें शुण, सेमानक आखिर लुह पोछ, पुणी सेमानकु समस्त परिस्थिति उद्धार कर, पुणी तुम्हें गौरव पाओ। धन्यवाद आमान प्रार्थना शुणिल प्रभु यीशु नाम रे एई समस्त विनती उत्सर्ग कलु। आमेन। धन्यवाद।